हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल जिसका नाम है टॉय अनबॉक्सिंग। और गाइस आप देख सकते हैं हमारे हाथ में यहाँ पर बहुत ही अमेजिंग सी स्लाइम की एक छोटी सी डिब्बी। मैं इसको ओपन करता हूँ और जो स्लाइम है वो कैसी दिखाई देती है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो भाई, ये नॉन स्टिकी वाली स्लाइम जो कि आपके हाथ में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी। और 30 रुपए की बॉटल है, इसके अंदर बहुत ज्यादा स्लाइम हमें देखने को मिलती है, आप देख सकते हैं, है ना। ओवरऑल गाइस का साइज देख सकते हैं बॉटल का, है ना। और अगर आपको स्लाइम के साथ खेलना पसंद है तो ये स्लाइम आपके लिए ही बनी हुई है, क्योंकि गाइस ये बिल्कुल नॉन स्टिकी स्लाइम है। ये देखो, है ना, बॉटल के अंदर बहुत सारी स्लाइम और भी बची हुई है, काफी बड़ी बॉटल है इस प्राइस के हिसाब से। अगर आपने स्लाइम के साथ कभी खेला है, अगर आपको स्लाइम के साथ खेलना पसंद है तो कमेंट में बताना, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना। बाय बाय गाइस।